दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हवावी मोबाइल जो है इसमें ये हवाई लोगो ब्लिंकिंग का मसला आता है। ऑन नहीं होता, लेकिन आप जब चार्ज पर लगा देते हो तो इस तरह ये हवाई का लोगो आ जाता है, फिर गायब हो जाता है, फिर आ जाता है, फिर गायब हो जाता है। और अक्सर ख़ुद भी ऑन ही हो जाता है या फैक्ट्री मोड में चला जाता है। अभी आप देख सकते हो ये ऑन हो गया खुद ही। जब हम चार्जर निकाले देते तो खुद ब खुद ऑफ हो जाता है। तो इस मसले को किस तरह हल करेंगे? अभी आप देख सकते हो ये फिर ऑन हो गया और ये भी फैक्ट्री मोड में चला जाएगा। तो दोस्तों अभी हम चार्जर निकाले थे, फिर ऑफ हो गया। तो दोस्तों इसका मसला अब हम आपको बताते हैं कि यह कहाँ से मसला आता है। सबसे पहले इसका सिम ट्रे निकाल लें। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल लें। बैक कवर के साथ एहतियात करें, ये थोड़ा सा सख्त होता है। बैक कवर खोलने के बाद इसका फिंगरप्रिंट जो सेंसर होता है वो बैक कवर में लगा होता है, तो उसको ज़्यादा खींचे नहीं क्योंकि इसका रिबन भी कट सकता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका बैटरी का जैक निकला हुआ है, इस वजह से ये मसला कर रहा था। अब हम इसका बैटरी का जैक लगा देते हैं और इसके ऊपर एक स्टील वाला कवर होता है, तो जब इस पे वो ना हो तो ये ख़ुद ब खुद थोड़ा सा गिरने से या झटका देने से ये इसका बैटरी का जैक निकल जाता है। तो इसके स्टील पर लगाने से ये मज़बूत हो जाता है। अभी ये गिरने से भी इसका ये जैक नहीं निकलेगा। अभी हम इसको दोबारा फिट कर देते हैं। इसका सबसे पहले फिंगरप्रिंट जो सेंसर है वो बैक कवर में इसी तरह से लगा लेते हैं, फिर इसको फिट कर देते हैं। ऊपर से पहले इसको बिठा दे, फिर साइडों से इसको बिठा दे। इसको थोड़ा सा ज़ोर दे लेते ये ख़ुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। अभी हम चेक करते हैं, चार्जर लगा देते हैं तो देखो चार्जिंग का लोगो आ गया है। पहले हवाई का लोगो आता था और ब्लिंकिंग करता था, अभी चार्जिंग का लोगो आ गया। इसका मतलब हमारा मोबाइल ठीक हो गया। अब हम इसको ऑन करके चेक करते हैं। अभी ये ऑन हो गया। ये थोड़ा टाइम लेगा, आप देख सकते हो। ये ऑन हो गया। अब हम इसका चार्जर निकाल देते हैं तो ये ऑफ़ नहीं होगा। इसका मतलब हमारा मोबाइल ठीक हो गया है। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।